नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक्निकल सेवा डीजे हाउस पे। आज हमारे पास डायनाटेक का V5000 एक एम्पलीफायर आया है। ये आप देख पा रहे होंगे। ये किसी पार्टी ने एम्पलीफायर लेके आया हमारे पास काफ़ी दूर से, और कस्टमर की शिकायत थी कि सर एम्पलीफायर में जो बेस का प्रेशर है वो बार बार में टूट जाता है, बेस आता है, फिर एम्पलीफायर स्पार्क सा करता है, स्पार्किंग जैसी आवाज़ आती है, फिर बंद हो जाता है। तो हमने एम्पलीफायर को ओपन कर लिया है। यह एम्पलीफायर का इनपुट बोर्ड था। ये यहाँ पे ऐसे लगा हुआ होता है, जिसमें पीछे अपन सिग्नल का पिन वगैरह डालते हैं। ये बोर्ड था। फर्स्ट हमने इसका चेक किया तो इसके जो पिन थे ये पीछे से, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, हमने इसको सोल्डर किया। ये पिनें टूटी हुई थी तो बार बार सिग्नल टूट रहा था, इस वजह से कस्टमर को प्रॉब्लम आ रही थी। तो ये दोनों पिनें हमने ठीक करके इस बोर्ड को तो निकाल लिया एक बार, और फिर जब इसके सप्लाई के कंडेंसर हमने चेक किए तो आप देख पा रहे हैं आवाज़ भी आ रहा है। ये कंडेंसर ओपन हो गए प्लेट पे से, तो इसकी वजह से भी सप्लाई में भी स्पार्किंग होता है इस एम्पलीफायर पे। तो इसका पूरा एम्पलीफायर खोलना पड़ेगा और ये सप्लाई इसका कंडेंसर को फिक्स करना पड़ेगा वापस से। इसके नीचे के जो पिन आते हैं वो टूट गए या यही वापस से लग सकते हैं। खोल के देखते हैं इसको, क्या बीमारी निकलती है, क्या फॉल्ट निकलता है। सप्लाई को अच्छे तरह से खोलने के लिए पहले हमको इसके चैनल को निकालना पड़ेगा कि थोड़ा एम्पलीफायर में स्पेस आ जाए। तो हम पहले चैनल को ओपन कर रहे हैं इसके। ये चैनल की हमने इसकी वायर ओपन कर ली है। ये 18 वोल्ट की सप्लाई थी। ये इसकी मेन सप्लाईज है। ये सामने डिस्प्ले का होता है और ये दो स्पीकर के तार होते हैं, सारे हमने चैनल से निकाल दिए। ये फैन का और एक इस पीछे से फैन, और एक इसका मेन सप्लाई जो यहाँ लगा होता है चैनल पे, ये हमने निकाल दिया। अब इसका हम ये सप्लाई खोलेंगे और इसको रिपेयर करके फिर आपको दिखाते। सप्लाई को ओपन करने के लिए इसका ये जो पीछे टर्मिनल है, ये बैक बोर्ड है, इसको पूरे को खोलना पड़ता है। ऐसे इसका निकलता नहीं है सप्लाई। इसके सप्लाई के सभी स्क्रू धीरे धीरे करके एक एक करके ओपन करने पड़ेंगे। हमने दो इधर होते हैं, एक बीच में और दो इधर, तो टोटल 5 स्क्रू इसके ओपन करने पड़ते हैं। स्क्रू ओपन करके इसको बाहर निकाल सकते हैं आराम से। ये देखिए कंडेंसर खुला पड़ा है, इसकी पिनें निकल गई है। ये कंडेंसर खोलते टाइम काफ़ी ध्यान रखने की ज़रूरत है कि ये पिन कंडेंसर जो होता है ना, चार्ज होता है, तो इस पर डायरेक्ट अंगुली या हाथ वगैरह टच ना करे, इसमें शॉक लग सकता है काफ़ी तगड़ा वाला। ये इसका सप्लाई हमने ओपन कर लिया है। ये इसका सप्लाई है एम्पलीफायर का। अब यहाँ से आप देख पा रहेंगे अच्छे से, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो 3 पिन है, ये वाली यहाँ से कंडेंसर ओपन हुआ है, ये वाला। इसको हम वापस फिक्स करके और सप्लाई को वापस फिट करेंगे तो काफ़ी अच्छे से एम्पलीफायर चल पाएगा।
सभी पावर कंडेंसर हमने लगा दिए हैं इस पे। अब इसको वापस फिटिंग करते हैं, स्क्रू लगा रहे हैं इस पे। एक बार एम्पलीफायर को पूरा पैक करके फिर इसको प्ले करके आपको दिखाते हैं। जिन जिन भाइयों के एम्पलीफायर में प्रॉब्लम होती है कि बेस कम हो गया एम्पलीफायर का या प्रेशर कम पड़ गया, उसमें मोस्टली सप्लाई का ही फॉल्ट होता है। तो सप्लाई को एक बार ज़रूर चेक करा लेना चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों, इस एम्पलीफायर को हमने ओपन करके पूरा वापस से प्रॉपर फिटिंग कर दिया है। इसका जैसा कंपनी से फिटिंग आता है वैसा सारा ओरिजिनल जिन्होंने फिटिंग कर दिया है। एम्पलीफायर ऑन हो गया और ये इसका साउंड भी आ गया है। साउंड ये इसका साउंड टेस्टिंग हो गया चैनल 1 का। और चैनल 2 में पीछे से चेंज कर देता हूँ पिन एक बार इसका। ये चैनल 1 हो गया, चैनल 2 पहले चेक कर दिया। ये दोनों चैनल प्रॉपर ऑन हो गए। तो ऐसे ही जानकारी भरे वीडियो के लिए जुड़े रहिए हमारे YouTube चैनल टेक्निकल शिवा डीजे हाउस पे। धन्यवाद दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।